अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सब ठीक होंगे और यार खैर से। तो यार दोस्तों अब यार हूँ मैं अपने पेरेंट्स के पास, इनको देखने आएंगे क्या कर रहे हैं। इस टाइम हो रहे हैं रात के 10 या 12 हो रहे हैं। तो मैं अपने देखने आया था अपने पेरेंट्स को, बहुत ही चिल्ला रहे थे। इनको कोई मसला, हाँ मुझे पता है इनको क्या मसला है। इनकी बीच वाले स्टिक नहीं है और इनका जो सा नेट था, मेरा मतलब कि यानी कि इनका नन्हा सा घोंसला था वो इनके पास नहीं है। इसकी वजह से ये बेचारे लोग रो रहे हैं। तो इधर से अपने मेहमानों को मिल सकते हैं। इधर हमारा पिकाचू है, चुन्नू है, उसका नाम मीनू रख दिया मैंने, चुन्नू मीनू। यार दोस्तों आपने कल की वीडियो में यार दोस्तों देखा ही होगा कि मेरे रैबिट तो यार दोस्तों आपको ये बोला था कि आपने कल देखा ही होगा कि मेरे रैबिट ने न्यू तो बोलता हूँ कि यानी कि बच्चे मेरे दिए हैं मेरे रैबिट्स ने। आपको अभी दिखाता हूँ कि मेरे रैबिट्स ने 2 बच्चे तो दिए थे, लेकिन आपने उस वक्त तो वो से नहीं देखा होगा। ये नल उसके अंदर था, इसलिए आपने और से नहीं देखा होगा। अभी आपको दिखाता हूँ। वाह, अभी इनको यार दोस्तों बाहर निकालते हैं और इसका जो सब बाहर है वो थोड़ा सा इधर डाल देते हैं। एक को निकालता हूँ मैं बाहर। ये देखिए कितना नन्हा सा है। तो यार अब रिवर्स में आपको पता है कि ऐसे इतने छोटे किसी ने देखे होंगे। ज़्यादातर ये रहते हैं अपनी गार में रहते हैं, उनके अंदर बच्चे देखिए जब इतने हो जाते हैं ना गाय, फिर ये बाहर निकालते हैं, ऐसे नहीं निकालते। तो यार किस्मत वालों ने देखा होगा इतने छोटे छोटे, और मैं भी किस्मत वालों, मैंने इतने छोटे छोटे देखे। अब इनकी गाइस अभी आंखें बांधे हैं। इनको अभी इनकी माँ ने इनको, हाँ इनके शाम को अभी हमने इनको दूध भी पिलाया था। अभी दूसरा वाला भी दिखाता हूँ। अरे छोने ओए ओए पूरा काला है, पूरा काला है। तो दोस्तों फुल ब्लैक है, देख रहे हैं आप, फुल ब्लैक। चलो खैर देखिए, इसको मसला नहीं है, एक मिनट में हिल रहा है बार-बार। चलो ठीक है, मैं क्या कुछ होते नहीं गया। चलो तुम्हारे को इसके अंदर यार रख दूँ यार दोस्तों। हाँ इसके अंदर सही है, इसके अंदर सही लग रहा है अंदर। मेरे ख्याल से गाइस ये इनके लिए जगह सही है यार, गर्मी है। ये इनके लिए सही है, सॉफ्ट भी है, नरम भी है। ये हमेशा सख्त भी है और इसके अंदर वो भी है। चलो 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 ऐसे नहीं करते, ठीक है यार दोस्तों। आपने देख लिया मेरे कितने ही प्यारे हैं माशाल्लाह, बोल देना कमेंट बॉक्स में। तो यार आज हम क्या करते हैं कि मेरे जो है न्यू यार गाइस चिप्स है। अब यार फिर से काले आ रही हैं आजकल, क्या है क्या मैं ब्लॉग बना यार दोस्तों। मैं यूँ बताया था कि अभी हम अपने चिप्सों को बाहर निकालते हैं यार। बेचारे अंदर रहते हैं, इनमें 1 2 3 4 दिन हो गए एक ही जगह पे कैद है यार, 4 दिन। कोई बात नहीं, इनको अभी बाहर निकालते हैं। और यार दोस्तों यूँ करता हूँ, इनको बाहर निकाल के फिर आपसे मिलता हूँ। यार दोस्तों यूँ करते हैं, यार निकालता ही नहीं हूँ यार, बीटी कर देते हैं यहाँ पर यार, देखें फर्श भी गंदा कर देते हैं, हाँ ना। तो यार दोस्तों अभी पहले हमारे पास टाइम है, इसको सफाई करते हैं। तो यार दोस्तों आपको मैं सफाई करके फिर मिलता हूँ, बल्कि मिलता क्या, आप बोलो 1 2 और ये 3 हैं। कुछ भी नहीं हुआ, ये तो वैसे का वैसे कच रहा है, कोई बात नहीं। 1 2 3 थैंक यू तालियां बजाने के लिए। ये देखो यहाँ भी सफाई है
और इनको देखो ऐसे बैठे हैं जैसे हम इनका रिश्ता लेने आ रहे हो। तो खैर भाई शर्मा के बैठे हैं। तो मेरे यार पेरेंट्स बेचारे उदास हो गए ना, उनको ऊपर बैठने की जगह है ना ही यार व्यूअर्स नीचे बैठने की है, क्योंकि इनका मैंने जो है नेक्स्ट यानी कि ये जो है यार गाइस घोंसला था इनका मैंने तोड़ दिया यार, खुद तोड़ा यार। इतना गंदा था ना यार, आपको यार गाइस क्या बताऊँ, अच्छा भी नहीं लगता था मेरे को सीरियस में। इसको वैसे मैं शो के लिए लगा देता हूँ, वैसे मुझे अच्छा नहीं लगता ये। तो मैं भी याद करता हूँ तुमसे, ये मैं लाया हूँ इनके लिए। मुझे ये बेकार लग रहा है क्योंकि दोस्तों मैं यहाँ रखता हूँ, ये बेचारे तोते बैठते हैं और इसमें ना ये लाल आ जाता है, ये यूँ हिलने लग जाता है, तो इसलिए मैं ये रखूँगा। इसे बाहर ही पड़ा रहने दो, यहाँ अच्छा लग रहा है, इसको रखते हैं दोस्तों। भी अंदर से पहले यहाँ रखता हूँ, ऐसे यार दोस्तों पहले खोलता हूँ। मैंने कितनी बार कोशिश किया भाई आज़ाद हो जाओ, लेकिन आज़ाद नहीं होते। मुझे लगता है ये कुत्तों से ज़्यादा वफादार है। ये भी रखते हैं इनके अंदर, यकीनन ये यार दोस्तों खुश हो जाएंगे। ये देखें यार दोस्तों कितने ही अच्छे लग रहे हैं, और उसके ऊपर पैड्स पे बैठा हुआ है, ये देखें। तो यार दोस्तों अभी एक काम और करना है, अभी ये रखना है इसके अंदर। बहुत छोटे यूँ करता हूँ दोस्तों, यहाँ से यूँ रख देता हूँ। दोस्तों रैबिट्स ने तो अच्छी खबर सुना दी, अब पता नहीं मेरे ये तोते हैं, ये पता नहीं कब सुनाते हैं, कब अंडे देंगे, पता नहीं कब बच्चे निकालेंगे। इनसे उम्मीदें तोड़ देनी चाहिए और इनसे फिर से उम्मीदें लगा लेनी चाहिए, क्योंकि यार आज पता चल गई ये वफादार है यार। इसने नहीं दिया उसने यार, वो बहुत मारती है। ये देखो मासूम है, ऐसे जैसे मैंने इसको बचपन से अपने साथ रखा हो। हम यम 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 करके खा रही है, जाओ छोड़ दो। यार दोस्तों ये बताओ, ये शक्ल से आपको खरगोश लग रहा है या खरगोश? मुझे ये देखिए कितना खतरनाक लग रहा है। इसके बाद दूंगा ना दोस्तों, देखो वो देखिए ना दोस्तों, ये दुश्मन बना हुआ मेरा। मुझे लगता है इसके मैंने 20,000 चोरी कर ली, इसलिए मेरे पीछे पड़ा। जो भी आता है ना यहाँ से, अगर हमारे न्यू मेहमान है, ये उसको ऐसे मारता है, ऐसे गंदे पंजे दिखाता है, तो इसलिए मेरे को यही प्यारा लगता है, वो बेकार लगता है। तो इसे छोड़ो। तो यार दोस्तों ये देखो दरवाज़ा खुला है और मैं आपके साथ बातें कर रहा हूँ, इसे अभी बंद करते हैं। यार दोस्तों अभी चिक्सों को करते हैं पानी। तो यार दोस्तों अभी क्या करते हैं, अपने नौशों में चिक्स हैं, इनको यार पानी पिलाते हैं यार, और इनको बुक बार खोलते भी हैं। 20 साल में बेचारे जेल में कैद हुए हैं। आ जाओ भाई। ये देखें भाई, तो दोस्तों कितना मुझे लगता है बीमार हो रहा है। कल इनका इंतकाल होगा ना, इंतकाल होगा ना, नहीं बोल रहा, नहीं इंतकाल नहीं होगा मेरा। अच्छा भाई इसको पता है नहीं होगा। तो यार दोस्तों इसमें भी इसको भी पानी डालते हैं, मेरे ख्याल से पानी पड़ा है, नहीं थोड़ा सा डाल देते हैं। नहीं है पानी ख़त्म हो गया। ये लो पी लो। इनको यार दोस्तों बाहर नहीं निकालूंगा, अभी ये जेल में है। तो खैर ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करना और कमेंट करना और सब्सक्राइब। मिलते हैं दोस्तों आपको नई वीडियो के साथ। अभी के लिए इजाज़त देंगे।